हेलमेट रहने दो, चप्पल ये लाल वाली रेड वाली। हाँ चलो दो। हाँ ये स्विमिंग आता भी है, छोड़ दो फिर। हाँ छोड़ दो आराम से लेट जाओ। ये और किसी को जाना तो जा सकता है। चल रहा है। बारी है, आप आओ बारी है आराम से। ठंडा है काफी पानी। ऊपर आ जाओ ऊपर। बस हो जाएंगे, वो नॉर्मल हो गया उनके शरीर अभी आराम से। जाना कैसे? इधर आओ भैया। जीना वैसे इधर आओ।